उस्मान, क्या लेकर आए हो ये? आपके लिए लाया हूँ बिल के खातून। इतनी तकलीफ क्यों की उस्मान? क्यों खुद को इतनी मुश्किल में डाला? क्या आपको याद है बिल के खातून, जब आपने मेरे लिए यखनी बनाई थी तो मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपके लिए अपने हाथ से शिकार करके लाऊंगा। मैंने अपना वादा पूरा किया। ये आपको शिफा देगा इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया।